टाइम एक्सपीरियंस है नंगा बरगद बेस कैंप पे। हमने मोस्टली देखा व्लॉग्स में और डॉक्यूमेंट्रीज में, बट वी आर सो लकी और ब्लेस्ड कि हम इस जगह को देख रहे हैं। और बहुत ही वो थैंक्स टू जाहिद साहब कि इस टूर को, इस ट्रेवल को आपने यकीनी बनाया। तो इस वक्त हम जाने पर रवा हैं, बस कुछ फासले पे बयाल कैंप है, उसके बाद 4-5 घंटे पे नंगा बरगद बेस कैंप है, जर्मन व्यू पॉइंट है, दूसरा व्यू पॉइंट है। शायद हम बेस कैंप तक ना जा सके क्योंकि 4 से 5 घंटे लेगा। जी बिल्कुल। लेकिन हम ज़रूर जर्मन व्यू पॉइंट, और बिल्कुल उसी तरह ही है बेस कैंप की तरह। लोग कहते हैं, हम नहीं कहते, उस जगह से हम आपको बताएंगे। ठीक है। और ये अपना करीम भाई है ऑल द वे फ्रॉम यूके।